बेबे पाणीपाग को नहीं आसला बड़ खबर आज बढ़िबो वर्षार परिमाण राज्य में आज बढ़िबो वर्षार परिमाण एने पूर्वानुमान करिछि पाणीपाग विभाग केन्द्र कंधमाल गंजाम गजपति और मयूरभंज जिले में प्रबल अति प्रबल वर्षा हेबो अन्यपटे 17टी जिले में बिजुली घड़घड़ी सहित प्रबल वर्षा हेबो सेपरि आसंता काली मध्य विभिन्न जिले में प्रबल अति प्रबल वर्षा हेबो दक्षिण उपकूल ओडिशा समेत अनेक स्थान में प्रबल अति प्रबल वर्षा हेबो 16-17 तारिख उत्तर ओडिशा रे अधिक वर्षा हेबार संभावना रही पाणीपाग विभाग पूर्वानुमान करिछि जे उत्तर पश्चिम बंगोपसागर पार्श्ववर्ती उपकूल ओडिशा तत्संलग्न दक्षिण गांगेतर पश्चिम उपकूल रे एक बड़ घूर्णिबलय सृष्टि होइछि एहा प्रभाव रे राज्य रे प्रबल अति प्रबल वर्षा हेबा सहित बात्या हेबार संभावना रही पाणीपाग जनित सत्य अपडेट पई हम चैनल को सब्सक्राइब करिया पई जमार भूलियोनी धन्यवाद।